काम आपके वही हैं सेम, बैलेंस, कंट्रोल, कंसंट्रेशन, एवरी मिनट एवरी डे एक्टिव, चलते रहिए। बहुत बढ़िया दलवीर जी, अभी तक कोई दिक्कत दलवीर जी? नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं है। चलते रहिए, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी। ये कोटरी हॉस्पिटल है आपका, यहाँ से निकल रहे हैं मोरन दो। बंदा नहीं मानेगा, आप रुको और स्लो करो, वापस रेस ले लो। जब गाड़ी पूरी निकल जाता है हमें वापस रेस ले लेनी है। चलते रहिए, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे लगे।